ओ माई गॉड, इट इज वन ऑफ द मोस्ट पोर्टेबल एंड पावरफुल। सिर्फ आवाज सुनिए आप इसका, क्रेजी। और एक बात बताऊं, कार में तो ये हमेशा होना चाहिए। कुछ भी गिर गया, मट्टी मिट्टी गिर गई, वैक्यूम कीजिए। आप सोचिए, ऑफिस में कीबोर्ड वगैरह साफ करना है, घर पे सोफा वगैरह, विंडोज वगैरह क्लीन करना है, सब जगह पे कहीं पे भी जाइए, दिस इज गोइंग टू बी वेरी यूजफुल। यूएसबी टाइप सी से चार्ज होता है। अगर एक ही टाइम पे ज्यादा इस्तेमाल करोगे तो बैटरी कम चलेगी, एंड आराम से 5-6 बार ये चलेगा। दिस इज डेफिनेटली वन ऑफ द मोस्ट पोर्टेबल।